हेलो दोस्तों, और मैं आ चुका हूँ हमारे थाने के सबसे प्रसिद्ध थाने तालाब पे। कोविड के बाद ये पहली बार खुला हुआ है और काफ़ी ज़्यादा ग्रीनरी यहाँ पे बढ़ चुकी है, एज यू कैन सी। और यार कुछ ऐसा इरादा नहीं था ब्लॉग करने का, बट यहाँ पे मैं बैठा हुआ था पिछले आधे घंटे से, और जो पीस ऑफ माइंड मिला, जो ये मिला, मैं सोचा यार चलो शेयर करते हैं पब्लिक के साथ। ग्रीनरी आप देख रहे हो किस हद तक बढ़ चुकी है, चारों तरफ सिर्फ हरियाली हरियाली। ये जो भी पेड़ देख रहे हो, ये कुछ लोगों के द्वारा यहाँ पे लगाए जाते हैं, फिर वो दिन ब दिन आके उसे देखते हैं कि उसकी क्या प्रोग्रेस है। ये देखिए पूरा हरियाली ही हरियाली है यार। मैं तो इसमें कुछ म्यूज़िक भी नहीं डालने वाला हूँ, सीरियसली कुछ ज़रूरत ही नहीं है यार। इतनी शांति है, इतना वो है यार। हम जो जंगल बना रहे हैं ना कंक्रीट के, वो कुछ भी नहीं है यार। नेचर नेचर ही होता है, मतलब इतना अद्भुत नज़ारा। ये गणपति विसर्जन के लिए पंडाल बनाया गया था, जो पीछे आप देख रहे हैं। यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी वगैरह का मेंटेनेंस होता था। ये और भी बड़ा है, अभी मैं उसकी उस तरफ दिखाऊंगा आपको। तो फिलहाल सिर्फ मैं वन साइड का। आज सैटरडे था। जनरली लोग सैटरडे को के या तो सोए रहते या तो लेट तक उठते हैं। मुझे 5 बजे तक उठ जाना अच्छा लगता है, बट मैं भी 7-8 बजे ही कुछ उठा, और तब से मैं आके यहाँ पे वैसे ही बैठा हुआ था। क्या है यार, देख रहे हो कुछ भी ऐसा करने का इच्छा ही नहीं हो रहा है। ऐसा लग रहा है बस यहीं बैठे रहो, इसे देखते रहो। और ये रोशनी दिन में वैसे 1-2 घंटे आपको लेना ही चाहिए रोशनी। सूरज की धूप पड़नी बहुत ज़रूरी होती है यार। पीस ऑफ माइंड हो गया सीरियसली। मैं आपको उस तरफ के जंगल में लेके चलता हूँ, जहाँ पे कई तरह के वो लगाए गए हैं, कोई भी फूल के या उसके। और ये सब यहाँ पे लोकल लोग, कुछ संस्था वाले, वो खुद लगाते हैं और खुद उसका मेंटेनेंस करते हैं। तो चलिए मैं आपको कुछ और भी दिखाता हूँ। काफ़ी बड़ा पार्क है वैसे, ये मेंटेन किया जाता है यहाँ पे। ये देख रहे हैं वो कितना ही बढ़िया तबाही, एकदम कातिल एकदम तालाब। कुछ लोग हैं यहाँ पे बैठे हुए हैं आनंद लेते हुए। एकदम शांति। कुछ पूरा तालाब के ऊपर जो भी पत्ते हैं, इसमें बाद में जब पूरे कमल आ जाएंगे तो यार सोचो क्या नज़ारा होगा इसका। ये साफ़ सफाई की तो कमी है, बट ठीक है, को मिल नहीं रहे। पहले ये यहाँ से एक पूरा जॉइंट रास्ता जाता था, इसे भी गवर्नमेंट ने तोड़ दिया, क्योंकि बच्चे लोग वहाँ पे कबस्सी पे खेलते थे और कूदी लगाते थे। इसका एक चक्कर दिखाता हूँ आपको। चलिए पहले जंगल में देखते हैं, अगर वो चालू होगा कोशिश करते हैं। ये चिड़ियों की चहचहाट, क्या ही बोलूँ, इतनी सारी तितलियाँ दिख रही हैं ना। मतलब आज कितने टाइम बाद सारे ऐसे नज़ारे मुझे देखने को मिल रहे हैं। हमेशा निकल के बाइक से या गाड़ी से कहीं चले जाता था। देख सकते हैं आप इस तरफ, ये सब लोगों के द्वारा रख रहा, फिर भी बहुत ही सुकून मिलता है यहाँ पे आने के बाद। ये देखिए ये देखिए, जैसे पेड़ की शीतल छाया में आया बाबा, कसम से घर के अंदर एसी के हवा और पेड़ के नीचे बैठने की हवा में बहुत फ़र्क है। ये वहाँ पे आके ही मालूम पड़ता है। अब हम आ गए जंगल की तरफ, चलता हूँ अंदर और आपको दिखाता हूँ। तो ये चालू हो गया हमारा वन विकास। ये देखिए इसके आगे एक ग्राउंड है, वहाँ पे ये सब अलग अलग प्रकृति के पेड़ हैं। कुछ फूल के हैं, कुछ औषधि के भी हैं।
और ये देखिए कितनी सारी तितलियाँ, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए कहाँ गई, ये देखिए, देख रहे, उड़ गई। चलिए मैं इनको डिस्टर्ब नहीं करता हूँ, आगे बढ़ते हैं। शहर के बीच में ऐसा एक जंगल बनना भी बहुत ज़रूरी है। मतलब कोई सोच नहीं सकता कि इतना डेवलप है, वहाँ पे भी एक ऐसे जंगल को बना के रखा हुआ है। हर तरफ सिर्फ तितली तितली है। एक उड़ी तो एक वहाँ पे जा रही है, कलरफुल वाली तो भाग जा रही है, वो आ नहीं रही है अभी। वैसे कल एक वीडियो मैंने रिव्यू किया था इसका, तो उसमें मैंने पहन के नहीं दिखाया था इसे, बट आप देख लीजिए, शायद इससे अच्छा जगह नहीं होगा इसका रिव्यू करने का। एकदम इजी तो फिट है, कान को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ईयर को। डीप बेस है इसका, देख रहे हैं आप कैसी फिटिंग्स आ रही है, सही ही है, काम चल जाता है। खैर आज का टॉपिक ये रखते हैं। वो देख रहे हैं, वो देखिए, और वो देखिए एकदम कलरफुल तितली मैं आपको दिखाता हूँ। आज ना जब भी उसके पास पहुँच रहा हूँ भाग जा रही है पूरा। आप देखिए कितना सही है यार, सिर्फ हरियाली हरियाली, एक एक कोना पूरा। ये देखो, इसके अंदर नहीं जा सकते, ये पूरा ऐसा मेंटेन किया हुआ है। सही भी है, छोटे बच्चे शाम को जब भी खेलने आते हैं, अभी तो खैर कोई नहीं आया कोविड में, बट नॉर्मली खेलने आते हैं तो वो अंदर जाते हैं तो पेड़ को वो कर देते हैं, तो उनसे बचने के लिए काम किया गया है। रास्ते देखिए, पगडंडी ऐसी है। ओके, ये वाला खुला हुआ, मैं यहाँ पे दिखा सकता हूँ कुछ अगर दिखाने जैसा रहे। ये देखिए, नेचर से बढ़ के कुछ नहीं होता यार। मतलब सोचिए, नेचर की, मैं एकदम सादा मोबाइल यूज़ कर रहा हूँ और उसके बावजूद भी इतनी क्लैरिटी आ रही है इसमें, शायद ये भी शुद्ध हो गया। अब पूरी सिर्फ तितलियाँ भरी हुई हैं यहाँ पे, हर तरफ तितली भरी हुई है। हमको भी ऐसी जगहों की तलाश में रहनी चाहिए जो हमारे आसपास में हो, जहाँ पे हमें ऐसा कुछ देखने को मिलता रहे, तो दिमाग भी शांत रहता है। अब ये जंगलों में से मैं जा रहा हूँ, ये देखो पूरा, चारों तरफ तितलियाँ उड़ रही हैं। सीरियसली ऐसा लग रहा है किसी सीनिक प्लेस पे आ गया हूँ मैं यहाँ पे रेगुलर आता था, बट मैं भी नहीं देखता था, लेकिन आज जब दिखा रहा हूँ तो पता चल रहा है कितना अच्छा लगता है। ये देखिए, सबसे ज़्यादा घूमने की जगह वहाँ पे वो आगे साइड में है, बट उसे बैरिकेड लगा के बंद किया गया है। उसके अंदर बहुत सारे पेड़ हैं, उसे पता नहीं क्यों बंद कर दिया गया। अगर वहाँ पे जाने को रहता तो मैं दिखाता, कोशिश करता हूँ, अगर मिल गया रूट तो ठीक है। यहाँ पे लोगों ने रात को पार्टी मनाई हुई है और चीज़ें यहीं फेंक दी हैं। यार अच्छी चीज़ों को पता नहीं ख़राब करने में हमें क्या मज़ा मिलता है यार। आगे जाने का तो समझ नहीं रहा है मुझे। जंगल भी है, दूसरे भी जीव जंतु यहाँ पे मिल सकते हैं। देखता हूँ, खुला हुआ होगा तो आपको दिखा दूँगा। इससे निकलता हूँ पहले। यार सीरियसली शांति मिल गई दिमाग को यहाँ पे आके। तो बताता हूँ, जो बहुत ही अच्छा मेंटेन किया हुआ था यहाँ पे, वहाँ पे बहुत सारा घास उग चुका है। वैसे लोग वहाँ पे फुटबॉल खेला करते थे, और कोविड की वजह से अगर वो बंद नहीं होता तो वहाँ पे आप इजीली घूम सकते हो, खेल कूद सकते थे। ऐसी सीन है। मैं भी यहाँ पे अपने डिस्टेंसिंग का कोई नहीं है भाई, यहाँ पे सिर्फ दूर दूर तक सिर्फ मैं अकेला घूम रहा हूँ, और भी लोग हैं तो सब बैठे हुए हैं। ये ऐसे वीडियो को क्या बोला, ये देखिए सा ओपन ग्राउंड, ये यहाँ पे लगा हुआ है 2 टीमों का। वो एक अंकल वहाँ पे बैठे हुए हैं, पता नहीं जा रहा नहीं जा रहा, शांति प्राप्त कर रहे हैं वो भी। देखिए ये पेड़, इसके नीचे आप बैठ सकते हैं शांति से। मैं कॉलेज टाइम में यहाँ पे आता था अपने दोस्तों के साथ, और हम लोग बैठते थे। लेकिन आप जहाँ अच्छी चीज़ें हैं वहाँ बुरी चीज़ों की भी कमी नहीं है। ये देखिए
हम खुद हैं जो ऐसी चीज़ों के हकदार नहीं हैं। ये देखिए, आप आते हैं यहाँ पे बैठते हैं, अगर आप कुछ कर भी रहे हैं तो उसे ले जा सकते हैं, आप साइड में फेंक सकते हैं। इस तरह आपको नहीं फेंकना चाहिए कहीं पे भी। इन जंगलों के बीच से बहुत ही बढ़िया नज़ारा, अद्भुत, मन को प्रसन्न कर देने वाला। ये देखिए कौवा बैठा हुआ है वहाँ पे, और ये नीचे की तरफ कुछ प्लांटेशन किया गया है यहाँ पे। सीरियसली यार, थोड़ा टाइम यहाँ पे बैठा जाए और ऐसे। ये देखिए, इसे आप लोग क्या कहते हैं, मैं तो भूल गया, हम तो ली घोड़ा समथिंग कुछ बोलते थे। तो ये मैं यहाँ पे बैठ के आनंद की प्राप्ति कर रहा हूँ। एकदम नेचुरल लाइट है दोस्तों, बहुत ही सही लग रहा है। ये देखो, ये मैंने आपको दिखाया यहाँ पे चारों तरफ चिड़ियों की चहचहाट आप सुन पा रहे होंगे। बहुत ही सही। मैं सोचा था यहाँ पे आके कुछ सॉन्ग्स वगैरह सुनूंगा, बट यार सीरियसली कुछ सुनने का इच्छा ही नहीं हो रहा। बस ऐसा लग रहा है चुपचाप बैठे रहो, यही देखते रहो। मतलब प्रकृति का और मैन मेड जंगल का बनाया हुआ एक मिला जुला रूप है, जैसे कि आप देख सकते हैं। एक तरफ आपको ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी, दूसरी तरफ बनी हुई बिल्डिंग्स, वो भी इन जंगलों में के बीच में से देखने में तो कुछ ज़्यादा ही अच्छी लगती है। टावर और ये पेड़ का शीतल छाँव। खैर यहाँ पे तो थोड़ी सफाई लग रही है, यहाँ पे कुछ लोगों ने पार्टी नहीं बनाई हुई लग रहा है। बट यार, जो भी आते हैं खाने पीने की चीज़ें हम फेंक देते हैं। अगर आप में से कोई ऐसा करता हो तो मत करिए। हम भी धीरे धीरे देख के सीख गए, ये सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए। आप आनंद लेते हैं लीजिए, लेकिन उसे लेके भी जाइए। अभी देखिए यहाँ पे ये शीशे के टुकड़े पड़े हुए हैं, अगर किसी के पैर में आ जाए। देखिए अभी इसका विकास कार्य चल रहा है, सोचिए विकास होने के बाद क्या ही होगा। एकदम तबाही नज़ारा। सूरज की रोशनी ऊपर से छन के नीचे आ रही है। एक तरफ कमर्शियल बिल्डिंग, तरफ ये चलिए चलते हैं। अब बचपन होता पहले के जैसा होता तो बच्चे यहाँ चढ़ जाते, यहाँ पे हम लोग बैठ जाते। गांव में लोग गुलाटी मारते थे, पकड़ना है उसको क्या बिलार छानना हमारे यहाँ बोलते थे। ये कुछ है, हम लोग वहाँ से वो बिल्डिंग के यहाँ से चलना शुरू किए। वो पूरा ऐसा जंगल है, वो अंदर का रास्ता बंद है, इसके लिए मैंने बाहर से आया। नहीं तो अंदर अलग अलग साइड के बहुत सारे पेड़ हैं जो सीरियसली यार, ये चचहाट। आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर आगे कुछ और अच्छा दिखा तो मैं आपको दिखाऊंगा। अभी थोड़ा बैठ के आनंद लिया जाए। बैठा हुआ तो अच्छा लग रहा था, मैं बोला यार चलो, हर वक्त कुछ ना कुछ गाड़ी से, बाइक से या कोई इलेक्ट्रॉनिक चीज़ ही दिखाते रहते हैं। कभी कुछ ऐसी भी दिख जाती हैं तो शेयर कर देना चाहिए, क्योंकि मुझे बहुत ही रिलैक्स फील हो रहा है। मैं आया था, सोचा 1 घंटे में यहाँ से चले जाऊँगा, बट नहीं गया। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय। जाते जाते आपको एक 360 एंगल दिखा के जाता हूँ। ये देखिए, ये पूरा एक ट्रैक पॉइंट है जो वहाँ से कवर होता है। वो बिल्डिंगों के यहाँ से रास्ता निकलता है। ये पूरा एक ट्रैक है जो सुबह सुबह लोग रन करते हैं। और ये हो गया एक 360 व्यू। चलिए चला जाए। यहाँ पे कुछ बैठने की भी जगह है। यहाँ पे कुछ लोग आराम के 2 पल बिताते हैं। बत्तखें भी बहुत आती हैं यार ये तालाब पे। और पहले लोग, बहुत सारे लोग यहाँ पे फिशिंग करते थे, बट अभी नहीं कर रहे हैं। बहुत ही अच्छी बात है, सबको अपना जीवन जीने का हक है। पहले बहुत से आते थे यहाँ पे लोग, कबूतरों को दाना भी डालते हैं। वो एक बत्तख है वहाँ पे, मेरी जाने तक रहेगी कि नहीं रहेगी। दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देख रहे हैं,
पूरा समूह रहता है उनका वहाँ पे। और ये कुछ एरिया है जहाँ पे लोग बैठते हैं, आराम करते हैं। चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना रखते हैं। धन्यवाद।